ये सुबह की चाय भी कुछ अजीब है। हजारों किस्सों से बंधी दिल को अजीज है। पूरे दिन की थकान मिटा देती है। चंद चुस्कियों से दोस्तों को मिला देती है। घर में माँ ने बनाई तो एहसास बन जाती है। कॉलेज की कैंटीन में दोस्तों के साथ पियो तो एक याद बन जाती है। दफ्तर की कैंटीन में पियो तो औकाश बन जाती है। ये सिर्फ एक चाय नहीं, कई रिश्तों की खुशबू है।